जंगल में एक चिड़िया रहती थी, बहुत अकड़ू। हर किसी से कहती, मैं सबसे तेज उड़ती हूँ, सबसे सुंदर भी मैं और सबसे समझदार भी। एक दिन उसने हाथी से कहा, तू भारी भरकम है, उड़ तो सकता नहीं, देख मैं कितनी हल्की और स्मार्ट हूँ। हाथी ने हंसते हुए कहा, चलो उड़कर बताओ, पेड़ की सबसे ऊंची डाली पर बैठकर दिखाओ। चिड़िया बोली, अभी दिखाती हूँ। वो उड़कर गई और जोर से टहनी पर फिसल गई। थप, सीधे कीचड़ में गिरी। अब सब जानवर हंसने लगे। चिड़िया बोली, मैं तो कीचड़ स्नान कर रही थी। नया ट्रेंड है।